नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारी इस नई यूट्यूब वीडियो में। तो आप देख रहे हैं बुंदेली टेक मास्टर और मेरा नाम है सचिन। तो क्या आप लोग भी इसी तरह के जो साउंड अभी हम लोगों ने सुने उस तरह के साउंड इफेक्ट चाहते हैं जो विदाउट कॉपीराइट क्लेम हो, आपका कोई भी साउंड पे कॉपीराइट क्लेम ना आए और साथ ही साथ आप हर जगह पे इसे यूज कर सके, जैसे कि इन्वेस्टिगेशन, थप्पड़ मारना, लाफिंग हो गया, हंसना हो गया। इस प्रकार के साउंड आप ढूंढ तो रहे हैं लेकिन आपको मिलते नहीं है। तो ये कहाँ से मिलेंगे आपको, इस वीडियो में यह मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ एक छोटा सा ऐप है जिसकी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो आपको उसको डाउनलोड करना है। सिर्फ 5 से 10 सेकंड की जो आपकी ऐड होती है आपको उसको देखना है। उसके बाद उसे आप अपनी लाइब्रेरी में बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और उसे अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं कहीं पर भी। तो चलिए मैं आपको उस ऐप के बारे में बता देता हूँ। बस बाकी नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आने वाली है, क्योंकि अभी मैं थोड़ा बिजी बहुत चल रहा था और बहुत मुझे काम की वजह से मैं आपको वीडियो नहीं दे पा रहा था जल्दी ही। तो उसके लिए सॉरी। इस वीडियो के बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप किस प्रकार से किसी भी यूट्यूब में जिसके हैशटैग चाहिए है उस वीडियो में किस प्रकार के हैशटैग लगे हुए हैं, जैसे टैग्स किस प्रकार के लगे हुए हैं, और जिसकी वीडियो सर्च करने पे सबसे पहले आती है टैग रूम में। मतलब आप कुछ भी डाल के सर्च करते हैं तो जिसकी ऊपर फर्स्ट आती है और रैंकिंग में सबसे ऊपर चल रही होती है, उस प्रकार से आप भी अपनी वीडियो सबसे ऊपर किस प्रकार से उनके टैग्स को लगाकर ला सकते हैं। किस तरह से आप उनके टैग लगाएंगे और कैसे पता चलेगा कि उन्होंने क्या क्या टैग यूज किए हुए हैं। तो उन टैग को लगाकर आप भी अपनी वीडियो को रैंक में ला सकते हैं, यदि आपकी वीडियो में अच्छा क्वालिटी हो, दम हो, सब कुछ हो। तो चलिए तो फिर पहले जान लेते हैं ऐप के बारे में। तो दोस्तों आ चुके हैं हम लोग अपने मोबाइल स्क्रीन की ओर और आपको यहाँ पे सबसे नीचे दिख रहा होगा कॉमेडी साउंड इफेक्ट का एक ऐप। इसे आपको डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर में जाके। वहाँ पे सिर्फ आपको लिखना है नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। अगर आपको यह फिर भी नहीं मिलता है तो आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इस ऐप को हम लोग पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस प्रकार से उसमें कई प्रकार के साउंड यहाँ पर हैं दिए हुए हैं। जिसे आप चाहते हैं उसे आप सुनकर आराम से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी लाइब्रेरी में रख के अपनी कॉमेडी वीडियो और इंटरटेनिंग वीडियो जितने भी आप जिस प्रकार से बनाते हैं उनमें आप यहाँ इसको यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इन्वेस्टिगेशन लिखा हुआ है। तो इस इन्वेस्टिगेशन में मैं यहाँ पे प्ले करके सुनता हूँ कि ये किस प्रकार का साउंड है। तो मैं प्ले के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और इसे सुनूंगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप हर वीडियो को हर साउंड को आप इस प्रकार से सुनकर इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बगल में डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है। जब आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी साउंड इफेक्ट है वो आपकी लाइब्रेरी में डाउनलोड हो जाएगा। लेकिन उसके बाद आपको सिर्फ एक 5 से 10 सेकंड की ऐड आएगी जिसे आपको देखना है और देखने के बाद फिर डिसमिस कर देना है। इस प्रकार से आप कोई भी यहाँ पे साउंड इफेक्ट जो जो आपको अच्छे लगते हैं उन्हें आप डाउनलोड करके अपने मोबाइल में यूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे स्लैप लिखा हुआ है SLAP स्लैप। मैं इसको सुनता हूँ किस प्रकार का है। चलिए दूसरे साउंड की ओर चलते हैं, पंच 1 और पंच 2 पर। अब पंच 2 को यूज करके देखते हैं तो कैसे लगे आपको साउंड। इस प्रकार के साउंड आपको जो भी आप चाहते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड मिल जाएंगे। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, अब मिलते हैं हम आप लोगों को जल्द ही एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।